राजस्थान की तपती रेतों के बीच एक पुराना सा घर खड़ा है और उसी घर की देहरी पर रहती है मीरा। पीली ओढ़नी में लिपटी, शांत सी, सीधी सी, पर दिल में अजब सी मजबूती छुपाए। नई बहू है, इसलिए सुबह उसके लिए सूरज से भी पहले निकलती है और रात उससे भी देर से लौटती है। दाल में नमक कम हो जाए या रोटी थोड़ी पतली बन जाए तो घर में शिकायतें धूप से भी तेज जलती थीं। सास की तीखी नजरें है मैं नहीं खानी और देवर ननद के मजाकों में छुपे ताने। मीरा सब चुपचाप सुन लेती थी। हैरानी की बात ये थी कि कभी भी उसके चेहरे से वो हल्की सी मुस्कान नहीं जाती। वो मुस्कान जो शायद सिर्फ वही जानती थी कि क्यों संभाल कर रखी है। समय बीतता गया। और एक दिन मीरा की सास अचानक बेहोश होकर गिर पड़ी। धीरे धीरे पूरे घर की जिम्मेदारियां उसके कंधों पर आ गिरी। रसोई, आंगन, पशु और खेत, सब कुछ। लोग सोच रहे थे कि ये नाजुक सी लगने वाली लड़की इतना सब कैसे संभालेगी, लेकिन मीरा ने बिना कुछ कहे पीली ओढ़नी कसकर बांधी और निकल पड़ी खेतों की ओर। गर्म हवा से आंखें जल रही थीं, पर उसके कदम नहीं रुके। सूखे कुएं की मिट्टी हटाई, पानी का रास्ता साफ किया, घंटों धूप में खड़ी होकर एक एक काम करती चली गई। गांव की औरतें दूर से देखती रहीं। किसी को यकीन नहीं था कि इतनी सीधी सादी बहू में इतना साहस छुपा है। शाम ढलने लगी, आसमान के रंग बदल रहे थे और घर के आंगन में मीरा थक कर पहुंची। माथे पर पसीना, हाथों पर खरोचे, लेकिन आंखों में अजीब सी शांति। उसकी सास ने पहली बार उसे ध्यान से देखा। वह लड़की जो रोज उनकी बातों में दब जाती थी, आज पूरे परिवार का सहारा बन गई थी। उस रात आंगन में छानी थी, हवा में ठंडक और रिश्तों में एक नई शुरुआत। सास ने मीरा के पास आकर धीमे हाथों से उसके कलाई पर एक चांदी का बाजूबंद बांधा। वह बाजूबंद जो इस घर में सिर्फ सबसे काबिल औरत को दिया जाता था। मीरा की आंखें भर आईं, पर उसने आंसू गिरने नहीं दिए। उसकी मुस्कान आज थोड़ी अलग थी, थोड़ी कीमती, थोड़ी गहरी, क्योंकि आज पहली बार उसने सिर्फ काम नहीं, दिल जीते थे। उस दिन के बाद सब बदल गया। राजस्थान की उस छोटे घर में खुशियां लौट आई। आस पड़ोस वाले हैरान भी थे और मन से खुश भी। और कहते हैं ना, अंत भला तो सब भला। मीरा की पीली ओढ़नी फिर से हवा में लहराई और पूरे आंगन में खुशियों की चमक बिखेर गई। और राजस्थानी रेतों पर बहुत धीमे से एक कहानी लिख दी गई, उस बहू की जिसने बिना बोले, बिना शिकायत अपने कर्मों से अपनी जगह बना ली।